सर्दी के अंदर या किसी भी मौसम में खांसी चलती है तो उसका इलाज हम गर्म चीजें लेकर या फिर काढ़े का प्रयोग करके उसे सही कर सकते हैं। लेकिन गर्मी के अंदर अगर आपको खांसी चल रही है, लगातार आपकी खांसी सही नहीं हो रही है, तो आज की रेमेडी आप सभी के लिए। जैसे कि हम बात करते हैं हमारे वीडियो के अंदर रीजन की, रेमेडी की और रिमूव की। तो सबसे पहले रीजन जानते हैं। किसी व्यक्ति को सरद गर्म हो जाता है तो आपको खांसी का संक्रमण बढ़ने लगता है। अगर किसी व्यक्ति ने ठंडा खाकर के गर्म या फिर गर्म खाकर ठंडा ले लिया है तो भी ये संक्रमण होने लगता है। अगर किसी ने सिर्फ ठंडी ठंडी चीजें ही खाई है तो भी कई बार एलर्जी हो जाती है और खांसी का संक्रमण होने लगता है। धूप से बाहर से आए हैं और आपने एकदम से ठंडी चीजों का सेवन किया है तो भी आपको खांसी का संक्रमण, जुकाम का संक्रमण ये हो सकता है। लेकिन गर्मी के अंदर अगर आपको बहुत ज्यादा खांसी का संक्रमण परेशान कर रहा है, साथ में कफ आ रहा है या फिर आपको सूखी खांसी चल रही है, किसी भी प्रकार की खांसी है, बस इस छोटी सी रेमेडी को आप अप्लाई करिए। सिर्फ 3 सामग्री की आवश्यकता है। एक खुराक ही हम बनाएंगे और आपकी चाहे कितनी खांसी है, जुकाम है, गला खराब है, वह बिल्कुल सही हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने लिया है शहद, जो बिल्कुल 1 चम्मच है, और इसको आपको 1 चम्मच ही रखना है एक खुराक के लिए। आपको आधा से थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पर अदरक का रस लेना है और चुटकी भर ही हल्दी पाउडर लेना है। अब हल्दी में जो होता है एंटीबायोटिक का काम करती है, कफ बलगम को बिल्कुल साफ करती है, इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग बनाती है और शरीर की कमजोरी आ जाती है खांसी के कारण, उसको ये बिल्कुल सही करता है। अदरक का रस भी बहुत ही काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है। ये इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है, कफ बलगम को बिल्कुल साफ करता है, इसमें एंटीऑक्सीडेंट भरे होते हैं। और शहद जो होता है वह गले को बिल्कुल साफ करता है, इसमें काफ़ी सारे विटामिन होते हैं। तो आपको ये 1 चम्मच शहद के अंदर इसको दोनों चीज़ों को ऐड कर देना है, जैसे कि अदरक के रस को भी ऐड कर देना है और इसी के अंदर हम हल्दी पाउडर को भी ऐड कर देंगे और इसका एक मिश्रण तैयार हो जाएगा। और एक खुराक ही है, बस ये इतना सही आपको लेना है। अगर बच्चों को भी खांसी चल रही है और गर्मी है, गर्मी के अंदर बच्चे आइसक्रीम खा लेते हैं और कई बार उनका गला खराब होने लग जाता है, दर्द होने लग जाता है और चुभन जैसा लगता है, तो ये उससे बिल्कुल सही होने लगता है। इसी तरह से बड़े लोग भी इसका मिश्रण को बना करके ले सकते हैं, इससे गला बिल्कुल सही हो जाएगा। और अगर कफ भी निकल रहा है तो वह भी बिल्कुल सही हो जाएगा। गर्मी की खांसी तीनों ही सामग्री काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होती है। तो इस तरह से इस मिश्रण को बनाकर आप ले सकते हैं। तो इस मिश्रण को बनाकर आप दिन में 2 बार ले सकते हैं या फिर सुबह सुबह ले सकते हैं, या आपको जब भी खांसी चल रही है तब इसका प्रयोग आप कर सकते हैं। अगर आपको जानकारी कुछ यूजफुल लगी है तो सभी के साथ जरूर शेयर करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट जानकारी के साथ में। थैंक यू सो मच।